Hello children, in this video you will get to know what is web hosting, how web hosting works and what are the different types of web hosting. Web hosting kya hota hai? Web hosting is an online service that enables you to publish your website or web application on the internet. तो web hosting क्या है? एक online service है, एक internet की service है, okay? जिसकी help से आप क्या करते हो? अपनी website को या अपनी web application को internet पे publish कराते हो. Publish कराने का मतलब आप उसको world wide web पर available कराते हो for the users, okay? Any user from any corner of the world can see your website, can use your website, okay? राइट पब्लिश करने का क्या मतलब होता है? उसको वर्ल्ड वाइड वेब पे अवेलेबल कराना. फाइन, व्हेन यू साइन अप फॉर अ, और ये फैसिलिटीज कौन प्रोवाइड करता है? वेब होस्टिंग की फैसिलिटीज प्रोवाइड करती है कुछ कंपनीज. ओके, कंपनीज वेब होस्टिंग के लिए आपसे कुछ चार्ज लेती है, कुछ अमाउंट लेती है. ओके, एंड इसके बदले में वो आपको क्या प्रोवाइड करती है? इसके बदले में वो आपकी वेबसाइट या वेब एप्लीकेशन को वर्ल्ड वाइड वेब पर पब्लिश करती है. फाइन, when you sign up for a web hosting service, you basically rent some space on a physical server where you can store all the files and the data necessary for your website to work properly. Now what it is telling you, ye kya keh raha hai? Ye keh raha hai ki jab aap web hosting ki service ke liye sign up karte ho to uska kya meaning hai? Uska meaning hai ki aapko ek particular web server par kuch space provide kiya jata hai, theek hai? Aur us space mein aap apni files ko, apne data ko jo ki aapki website के वर्क के लिए जरूरी है उसको स्टोर कर सकते हो. फाइन, एंड इस पर्टिकुलर सर्वर के लिए आपको कुछ रेंट देना होता है, कुछ अमाउंट देना होता है अपनी अपनी वेबसाइट या अपने वेब एप्लीकेशन को पब्लिश करने के लिए. ओके, कंपनीज प्रोवाइडिंग वेब होस्टिंग सर्विसेज आर समटाइम्स कॉल्ड वेब होस्ट. और जो कंपनीज ये आपको सर्विस प्रोवाइड करती है वेब होस्टिंग की, उनको वेब होस्ट भी कहा जाता है. राइट, a server is a physical computer that runs without any interruption so that your website is available all the time for anyone who wants to see it. ab yahan pe kya kaha ja raha hai? Ye kaha ja raha hai ki server ek aisa computer hota hai, theek hai, ya aisa setup hota hai jiske andar kya hai, jo without any interrupt, jo without any interruption chalta hai. Server hamesha chalta rehta hai. It is a complete, kyunki server is what, it is a complete setup. ओके, उसपे बहुत सारे लोग वर्क करते हैं और उसको हर टाइम चलाने के लिए, मतलब वो कभी रुकता नहीं है, उसको चलाने के लिए पूरा एक ऑर्गेनाइज्ड पूरा एक मैनेजमेंट होता है. फाइन, ओके, दैट रन्स विदाउट इंटरप्शन सो दैट योर वेबसाइट इज अवेलेबल ऑल द टाइम. इस वजह से आप क्या होता है, आपकी वेबसाइट हर समय अवेलेबल होती है. आप 24 आवर्स में आप उसे कभी भी एक्सेस कर सकते हो और आप इसको वर्ल्ड के किसी भी कॉर्नर से एक्सेस कर सकते हो. फाइन, now we have how does it works, web hosting kaise work karta hai, theek hai. The server that hosts your website is a physical computer that runs continuously to make the site available for visitors all the time, that I have told you. Server ek setup hota hai, you can say, aap simple term mein kya kahoge, ek computer hota hai jo hamesha chalta rehta hai aur aapki site har time visitors ke liye available rehti hai. Okay, once a user enters your domain name into their browser's address bar, the provider's server will transfer all the file necessary to load your website. ओके, अब इसका क्या मीनिंग है? कब, जब भी कोई भी यूजर आपकी वेबसाइट का यूआरएल मतलब एड्रेस या डोमेन नेम टाइप करता है ब्राउजर्स की एड्रेस बार में, ठीक है, वैसे ही सर्वर क्या करता है, सारी फाइल्स जो आपकी वेबसाइट को लोड करने के लिए जरूरी है, ओके, उन सबको लोड करके आपकी वेबसाइट को अवेलेबल करा देता है, उस पर्टिकुलर ब्राउजर पर डिस्प्ले करा देता है. फाइन, यू कैन होस्ट अ वेबसाइट योर सेल्फ. आप अपनी वेबसाइट को खुद भी पब्लिश कर सकते हो, खुद भी होस्ट कर सकते हो, बट इट रिक्वायर्स एक्सटेंसिव टेक्निकल स्किल्स. लेकिन इसके लिए आपको बहुत ज्यादा क्या, किसकी जरूरत है? आपकी टेक्निकल स्किल्स बहुत हाई होनी चाहिए. सेल्फ होस्टिंग एंटेल्स सेटिंग अप एंड कॉन्फिगरिंग अ वेब सर्वर फ्रॉम स्क्रेच. इसके लिए आपको अपना खुद का वेब सर्वर क्रिएट करना पड़ेगा. ओके, इंक्लूडिंग ऑल द इक्विपमेंट्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर. तो एक वेब सर्वर क्या है, कंप्लीट सेटअप होता है जिसमें बहुत इक्विपमेंट्स होते हैं. उसका एक इंफ्रास्ट्रक्चर आपको तैयार करना पड़ेगा, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, एवरीथिंग. राइट, फर्दर मोर यू विल ऑल्सो हैव टू हैंडल ऑल द ऑलगोइंग मेंटेनेंस. और जो
वेब होस्टिंग करती है जो पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशंस, वो क्या करती है, उनकी एक पूरी टीम होती है जो उसको मेंटेन करती है, आपकी वेबसाइट्स को मेंटेन करती है। यहाँ पे अगर आप खुद करोगे तो आपको हर टाइम उसको मेंटेन भी करना पड़ेगा, राइट? ओके, होस्टिंग प्रोवाइडर एंश्योर्स दैट योर वेबसाइट परफॉर्म्स ऑप्टिमली एंड विद बेटर सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स। अब होस्टिंग प्रोवाइडर्स क्या करते हैं, जो कंपनीज होती हैं वो हमेशा कोशिश करती हैं कि आपकी वेबसाइट हमेशा एक जो उसकी परफॉर्मेंस है वो बेटर रहे और वो हमेशा सिक्योर रहे। ओके, इन एडिशन इट सिंप्लीफाइज द मेनी कॉम्प्लेक्स एस्पेक्ट्स ऑफ होस्टिंग अ वेबसाइट फ्रॉम सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन टू टेक्निकल सपोर्ट। और वेब होस्टिंग कंपनीज आपको सब कुछ प्रोवाइड करती हैं, आपके सॉफ्टवेयर के इंस्टॉलेशन से लेकर आप जितना भी टेक्निकल सपोर्ट आपको चाहिए, आपकी वेबसाइट को चाहिए, वो सारा वो प्रोवाइड करती है, राइट? नाउ वी हैव टाइप ऑफ वेब होस्टिंग सर्विसेज, राइट? नाउ फर्स्ट वी हैव शेयर्ड होस्टिंग, वेब सर्वर शेयर्ड विद मोस्ट कस्टमर्स। ओके, यहाँ पे क्या है, एक वेब सर्वर को बहुत सारे कस्टमर्स क्या करते हैं, शेयर करते हैं। मतलब एक वेब सर्वर बहुत सारे कस्टमर्स को अपना स्पेस प्रोवाइड करता है टू पब्लिक टू स्टोर देयर वेबसाइट, टू स्टोर देयर वेब एप्लीकेशन, एंड इट हैंडल्स द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू पब्लिश देयर वेब डॉक्यूमेंट्स, देयर वेबसाइट्स, देयर वेब एप्लीकेशन। समझ आया? शेयर्ड होस्टिंग क्या है, जहाँ पे एक वेब सर्वर बहुत सारे लोगों की वेबसाइट्स को पब्लिश करता है, उनको स्पेस प्रोवाइड करता है, फाइन। देन रीसेलर होस्टिंग, रीसेलर में क्या है, बिकम योर सेल्फ एज अ वेब होस्ट टू सेल अदर्स, राइट? सी, वन कैन यूज द स्पेस अलॉटेड टू हिम टू होस्ट वेबसाइट फॉर अदर थर्ड पार्टी। रीसेलर में क्या है, आपने क्या किया, सर्वर का स्पेस लिया, होस्टिंग की सर्विस ली, ठीक है, वेब होस्टिंग की सर्विस ली, और आपने अपने स्पेस को किसी और थर्ड पार्टी को सेल कर दिया। ओके, समझ आया? आपने बाय किया सर्वर स्पेस, स्पेस अपने पर्टिकुलर आपने अपनी वेबसाइट की होस्टिंग के लिए, और आपने वो स्पेस किसी थर्ड पार्टी को, किसी थर्ड पर्सन को सेल कर दिया। तो यहाँ पे इसको बोलते हैं रीसेलर होस्टिंग। ओके, नाउ वी हैव वर्चुअल प्राइवेट सर्वर। वर्चुअल प्राइवेट सर्वर मींस वन सर्वर एक्ट्स एज मल्टीपल सर्वर्स फॉर मल्टीपल वेबसाइट। यहाँ पे एक सर्वर कैसे बिहेव करता है कि ये बहुत सारे सर्वर्स हैं और जो बहुत सारे वेबसाइट्स को हैंडल कर रहे हैं, बहुत सारे वेबसाइट्स को पब्लिश कर रहे हैं। ओके, सर्वर वर्चुअली बाय सॉफ्टवेयर डिवाइडेड एज सेपरेटेड सर्वर्स। तो यहाँ पे क्या है, सर्वर को वर्चुअली डिवाइड किया, वो वैसे डिवाइड नहीं होता, लेकिन सॉफ्टवेयर की हेल्प से हम ऐसा क्रिएट करते हैं कि वो उस सर्वर कैसे एक्ट करता है, जैसे ये बहुत सारे सर्वर्स हैं। ओके, एंड डिफरेंट डिफरेंट सर्वर्स आर पब्लिशिंग द डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स। ओके, नाउ वी हैव द डेडिकेटेड सर्वर, एंटायर वेब सर्वर इज ओनली फॉर यू। डेडिकेटेड सर्वर क्या है, जहाँ पे एक ही सर्वर है और जो आपकी ही वेबसाइट को हैंडल कर रहा है और सिर्फ आपकी ही वेबसाइट को मेंटेन कर रहा है, फाइन। और दैट सर्वर इज कॉल्ड एज डेडिकेटेड सर्वर। ओके एवरीवन, इफ यू लाइक माय वीडियो प्लीज लाइक इट, शेयर इट एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू।